भद्रक जिला कमिटी और जननेता मुकुंद चंद्र साहू मेमोरियल ट्रस्ट पक्षर मिलित भाव चांदबाली ब्लॉकर धान खणिया कुंज कालिका गरीपुर मधुपुर आदि गाँव में सुखिला खाद्य तथा चूड़ा मुढ़ी गुड़ बिस्कुट पानी बोतल आदि बंटन कर दीर्घ 28 दिन धरी बन्या पानी घेर लोकंकु सरकार पक्षर कौन सहायता मिल न प्रतिनिधि दल दुख प्रकाश करने सह बन्या घेर भोकर रही परिवारगुड़िक 2 मास रंधा खाद्य सुखिला खाद्य राशन सामग्री जोगाईदेवा सह बन्या अंचल समस्त चाषी और भागचाषी मानक कृषि ऋण और महाजनी ऋण छाड़ करने समस्त चाषी मानक एकर पिछा 25,000 टंका क्षतिपूरण प्रदान करने बासगृह हराइथिबा समस्त परिवारगुड़िक 5 लाख टंका विनिमय में पक्का घर जोगाईदेवा आगामी 2 मास गो खाद्य जोगाईदेवा स्थायी बन्या नियंत्रण व्यवस्था करने आदि प्रतिनिधि दल पक्षर दावी कर रिलीफ बंटन कार्यक्रम तृतीय दिन में प्रतिनिधि दल पक्षर 400 परिवार को रिलीफ बंटन कर चलित बन्या मोट 1400 परिवार को प्रतिनिधि दल रिलीफ बंटन कर प्रतिनिधि दल में सीपीआई भद्रक जिला कमिटी सभ्य विकास नाथ सीपीआई चांदबाली अंचल कमिटी सभ्य ब्रह्मानंद परिड़ा जननेता मुकुंद चंद्र साहू मेमोरियल ट्रस्ट सभ्य बाबूलाल साहू सभ्य उषाराणी साहू युवनेता जन्मजय साहू सभ्य आशाराणी साहू सुभाष दास प्रताप बारिक प्रमुख सामिल थे। रास्ता कौन सब क्लियर थी पानी चल की सब